Welcome to Day and Night News Prime Debate. One of the attractions of a reality show is the supposed reality of TV. There is a widely held belief that courts are manufactured, crushes and feuds constructed out of whole cloth. Episodes planned before taping and scenes stitched together out of footage shot days apart. In short, reality is manipulated and an illusion is preserved that the shows are authentic and true to life. The recent onslaught of new reality programs on general entertainment channels has once again brought this genre of programming into the limelight. Reality TV is not a new genre here. It has just become more popular and a controversial one too. They say it's real. Well, if this is reality, the world would be a battleground. We are talking reality shows. And no, it's not going to be flattering. It's nothing personal. But honestly, are today's reality shows anything like the Saregamappa we saw as kids? The country first saw Sunidhi Chauhan on this show. She looked like any other nervous kid till her crystal clear voice rang out. Then she was nowhere like any other kid. But then the shy little girl could sing like a nightingale because the judges were not trying to psych her out. To be fair, reality shows do provide a platform to people who should be seen and heard. The problem is, they now seem to be concentrating on things that don't need to be seen or heard. Merit has gone for a toss. It's about entertainment now. Entertainment as in drama. Drama as in melodrama. If you're a judge, you need to break the confidence of a participant. If the participant is cowering already, reduce him to tears. If you cannot reduce the participant to tears, then at least make the parents cry. Make them look like fools. Grab TRPs. Even if it means you have to shock the viewers. Get the most insolent people as judges. Laugh at the participants, even unravel their personal life. What happens to the poor participant after you're done? Well, that's not an issue, because it won't get you TRPs. Reality TV is money, money and more money. You could go for a past life regression on stage. You could expose all the skeletons in someone's closet with the promise of a few crores at the end of it. You could accommodate paranoid lovers and spy on their hapless partners, complete with state-of-the-art espionage equipment. You could ask contestants to scream expletives on camera. You could ask them to tear each other's hair off. It's up to you. Anything is permitted, as long as it makes money. We do have good shows today, but they're few and far between. By and large, reality shows have mangled the old-fashioned concepts of respect, humility, decency, and the dreams of a few expendable people. And to discuss this unreal reality, if you may call it, we have with us in the studio Pradeep Kumar, whose daughter has participated in a reality show, Mani Thakur, who has been a reality TV participant, Rahul Basi, a professional model, and Saiba Aneja, who's also participated in a reality show. Well, thank you all for being with us in the studio. Pradeep ji, agar main aapse shuru karun, aapko lagta hai ki ye reality shows really real hai? Aapki daughter has participated in a lot of dance competitions. Main isko totally real bhi nahi kahunga, totally fake bhi nahi kahunga. Channel ki demand ke hisab se sometime real, sometime fake. Jo hum log dekhna chahenge wo dikhayenge. Sometime real, sometime fake. No, not totally real, not totally fake. So, jab aap kehte ho not totally real, to aapka matlab kya hai usme? टोटली रियल ना होने का मुझे ये लगता है, सबसे पहले रियलिटी शोज जितने भी होते हैं हर रीजन से एक एक दो दो सिलेक्ट होता है. अगर टैलेंट है तो हो सकता है चंडीगढ़ से 10 के 10 रियल टैलेंटेड बच्चे सिलेक्ट हो जाएं. इस जोन से, नॉर्थ जोन से 2 या 3, कोटा सिस्टम होता है, नॉर्थ जोन से 2-3, साउथ से 1 या 2 रीजन है, साउथ से 1 या 2 ज्यादा, हालांकि साउथ की पॉपुलेशन ज्यादा है बट वहां हिंदी चैनल्स कम देखते हैं, वहां 1 या 2 ही सिलेक्ट होता है साउथ से. नॉर्थ ईस्ट से बहुत ज्यादा, नॉर्थ ईस्ट से ज्यादा, क्योंकि ये देखा जाता है, ये माना जाता है कि नॉर्थ ईस्ट में रियलिटी शोज बहुत ज्यादा पॉपुलर होते हैं, जैसे असम, गुवाहाटी, कोलकाता, रांची, इस साइड से ज्यादा बच्चे सिलेक्ट होते हैं. तो पॉपुलेशन वाइज सिलेक्ट करते हैं. चंडीगढ़ से हमेशा मैंने देखा है रियलिटी शो में एक ही सिलेक्ट होगा. अगर आपने टॉप 100 में 2 भी सिलेक्ट हो गए तो टॉप 16 या टॉप 12 में एक ही जाएगा. अगर दोनों में इक्वल टैलेंट है तो क्यों दोनों को ही ना, सबसे पहले फेकनेस तो ये चीज देखते हैं. मनी, यू हैव बीन इन अ रियलिटी शो योरसेल्फ, तो व्हेन यू वर डूइंग स्वयंवर, राहुल महाजन स्वयंवर शो, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आपको क्या लगा कि ये सारा बनावटी है, स्क्रिप्टेड है,
कि यू फेल्ट कि इट वाज ऑल गोइंग अलोंग. मैं ये कहना चाहूंगी कि जो शो होता है वो स्क्रिप्टेड नहीं होता, जैसे प्रदीप जी ने कहा कि पूरा रियल भी नहीं होता, पूरा फेक भी नहीं होता. अभी जैसे एक शो दिखाना, उसके लिए कुछ ना कुछ बैकग्राउंड तो प्लान होता है, लाइक कि हाँ अभी एक टास्क ऐसा होगा, अभी इसके बाद ऐसी डिस्कशन होगी, वो सब उन्हें प्लान आउट करना पड़ता है. ऐसे ही कैमराज लगा के सब कंटेस्टेंट को सामने तो बिठा नहीं सकते हैं. ये सब स्क्रिप्टिंग क्यों होती है कि हाँ आज ऐसा होगा, कल ऐसा होगा, परसों ऐसा होगा, एक प्लानिंग होती है, हम उसको स्क्रिप्टिंग कह सकते हैं. अगर कहें कि एक एक बंदे को बताया होता है कि आपने ये बोलना है, ऐसा करना है, ऐसा कुछ नहीं होता है. बट ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस कैसा था? ओवरऑल एक्सपीरियंस वॉज वेरी नाइस. कुछ एक ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है जो मुझे लगता है लाइफ में कभी हो नहीं सकता है, कि रियलिटी शो में जाना, टीवी में जाना और देख खुद को फील करना कि हाँ हम लोग कहाँ स्टैंड करते हैं. और ऊपर से ये कि जितने भी रियलिटी शोज आज तक हमने टीवी में देखे हैं कि उसमें क्या होता है वो खुद एक्सपीरियंस किया है. जैसे पहले हम देखते थे बहुत सारे रियलिटी शोज ऑन एयर होता है, तो वो सब देख के एक मन में एक एक्साइटमेंट होती है कि हमें भी जाना चाहिए, देखना चाहिए कि क्या एक्सपीरियंस हो सकता है, कैसा क्या चलता है, ऑफ कैमरा क्या होता है, ऑन कैमरा क्या होता है, वो सब डिफरेंसेस पता चलते हैं. बहुत मजा आता है वैसे तो. इवन इफ यू हैव टू फेक आउट फेक सम थिंग्स, इट डजंट मैटर, डजंट मैटर. राहुल, यू probably seen a lot of people go into reality shows yourself, and just now you were talking about roadies and the language that they use, bad language. Is it all encouraged ki haan ji aap aise bolo? Matlab ki jaise ki ab audience chahti hai ki hamare reality shows mein ye sab ho, to wo usi hisab se matlab ki ek hota hai ki sikhate hai contestants ko ki tum itna gaaliyan do, matlab ki apna aggression dikhao, isliye ki matlab ki hamare samne jo hamari age hai, jaise ki hum agar main roadies mein hu, agar mere samne ke friends hai, वो देखेंगे कि हाँ ये गालियां दे रहा है, ये लड़ रहा है, ये सब कर रहा है, जरूर इसमें जीतने वाली वो बात है, तो वो ज्यादा देखते हैं कि हाँ यार ये कुछ करेगा वहां पे. तो एक होता है कि उनको कहते हैं कि तू मतलब कि जैसे किसी के फेस पे दिखता है कि हाँ ये थोड़ा सॉफ्ट है तो उसको सॉफ्ट ही रखेंगे, किसी में एग्रेशन जाता है तो उसको एग्रेशन के तौर पर उसको दिखाएंगे कि हाँ ये लड़ाकू है. तो ये सब दिखा के अपना टीआरपी बढ़ाने की कोशिश करते हैं. टीआरपी कैसे बढ़ती है? टीआरपी यही कि कभी कुछ करवा दी, उन्होंने लड़ाई करवा दी, हाँ, या कभी फिक्शन कर दिया, हाँ, ये सब करके वो टीआरपी मैनिपुलेटेड. मैं ये कहना चाहूंगी कि जैसे इसने बोला कि उसमें कुछ को दिखाते हैं बहुत अग्रेसिव, बट ये चैनल वालों का भी कुछ होता है इसमें हाथ, कि अगर आप बहुत ज्यादा अग्रेसिव हो, बहुत ज्यादा आउटस्पोकन हो, तो वो आपको ज्यादा फुटेज देते हैं. तो ये चीज क्या होती है, कंटेस्टेंट को ज्यादा वो अर्ज करती है कि मैं अगर आउटस्पोकन हूंगा, कुछ ज्यादा बोलूंगा, तो शायद मैं कैमरा के सामने ज्यादा आऊंगा. तो ये सब चीजें बहुत जो होती है एक कंटेस्टेंट को अग्रेसिव होने में, गालियां निकालने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है. बट उनकी जो क्रिएटिव टीम में होते हैं, उन्होंने ह्यूमन साइकोलॉजी में काफी एक्सपर्ट होते हैं, उनको पता होता है कि अब आप हम आपके सामने ये बिहेव करेंगे, ये सिचुएशन क्रिएट करेंगे, तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे, उनको ऑलरेडी पता होता है कि इसका अल्टीमेटली रिजल्ट वो ऑडिशंस लेते हैं, उसी टाइम पे वो उनको सिचुएशन दिखा देते हैं कि हाँ भी अगर तुम्हें ये चीज करने जाएगा तो तुम क्या करोगे उस टाइम. रोडीज में जैसे कि अभी आज फर्स्ट एपिसोड है रोडीज का, अब उसमें भी यही अभी प्रोमोज में यही दिखा रहे हैं कि उनको बता रहे हैं, उनको मार रहे हैं कि तुम मार खा सकते हो, इतनी गालियां तुम सुन सकते हो, तो ही उन्हें सिलेक्ट करते क्यों? अगर कोई बंदा नॉर्मल है, अगर वो क्यों नहीं सिलेक्ट हो सकता है? बस वो ही टीआरपी के लिए कि हमने ऐसा कोई देखेगा ही नहीं. अगर कोई अभी हम भी है, अगर सास बहू का सीरियल चल रहा है तो वो बस ऐसे ही सिंपल चलता जा रहा, तो मुझे नहीं लगता कोई देखेगा. मिर्च मसाला, बीच में मसाला होगा, ट्विस्ट होगा, वो दिखाते हैं, ट्विस्ट होगा तो सब देखेंगे. तो यही जो ट्विस्ट वगैरह होता है, इसी को कहते हैं कि टीआरपी बढ़ गई, मसाला आ गया, तो ये सब लोग देखते भी है, देखते हैं तभी वो दिखाते हैं. जैसे भारती थी, वो इतना मतलब कि लड़ना, उसने गालियां देना, सब कुछ सिर्फ टीआरपी के लिए. वैसे नॉर्मल लाइफ में तो वैसी नहीं है. और उसके बाद वो वाइल्ड कार्ड से भी आई डॉली बिंद्रा, जब बिग बॉस से आउट हुई थी, वो वाइल्ड कार्ड से एंट्री हुई उसकी, उन्होंने सब दिखाया टीवी पे कि ये पब्लिक वोटिंग से हुई है, तो पब्लिक भी उसी को वोट करती है जो ज्यादा अपने आप को दिखाता है जो शो करता है. अगर आंचल कुमार थी, वो बिल्कुल साइलेंट थी, उसे क्यों नहीं किसी ने बुलाया, उसे क्यों नहीं वोट्स मिले? क्यों? क्योंकि वो शांत थी, वो टीआरपी नहीं थी. डॉली बिंद्रा को बुलाया क्योंकि वो बहुत आउटस्पोकन थी, वो एंटरटेनमेंट थी, मसाला थी. मैं ये कहना चाहूंगा, फॉर द शेक ऑफ वोटिंग ना, वो एक्चुअली हमारा जूता हमारे सिर पे मारते हैं. रीजन क्या होता है, आप में से कितने लोग हैं आपके फेवरेट कंटेस्टेंट को वोट करेंगे? हम सोचते हैं वोट, अगर ये तो अच्छा है, सपोज सिंगिंग रियलिटी शो आ गया, फेवरेट कंटेस्टेंट होगा, हम कहेंगे बहुत अच्छा करता है, छोड़ यार 3 रुपए का कौन करेगा वोट, ठीक है, हम कहेंगे ये तो अच्छा है, इसने जीत ही जाना और कोई वोट कर देगा. एक्चुअली में कुछ लोग ये सोचते हैं कि वोटिंग चैनल का पैसे कमाने का एक साधन होता है. नहीं, पैसे कमाने का, अगर 3 जजेस ने किसी टैलेंटेड बच्चे को चैनल की डिमांड पे बाहर निकाल दिया, तो सब लोग गाली देंगे, जजेस को देंगे, चैनल को गाली देंगे. अब वोटिंग सिस्टम से क्या एक कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया जाता है कि
ये आपकी वोटिंग से बाहर हुआ है। हाँ। एक अच्छी असली टैलेंट ड्रामा क्रिएट कर देते हैं कि हिंदुस्तान आप क्या वोटिंग कर रहे हैं, हमारा जूता हमारे सिर पे मार देते हैं। अब वोटिंग सिस्टम को कभी नहीं दिखाते कंप्यूटर पे, कभी कंप्यूटर पे। आपको आज तक राखी सावंत ने एक शो में किया था हंगामा कि रियलिटी शोज फेक होते हैं, स्टार प्लस में एक शोज में किया था उसने कि बहुत फेक होते हैं। खैर उसकी इमेज ही इतनी बुरी थी कि दुनिया ने माना कि ये फिर फेंक रही है कुछ ना कुछ, उसका इमेज ही ऐसी थी। अगर कोई अच्छा सेलिब्रिटी इस पे आवाज उठाता तो जरूर कुछ होता, बट अच्छा सेलिब्रिटी क्यों आवाज उठाएगा? अल्टीमेटली मुंबई में कहते हैं ना दुनिया गोल है, घूम फिर के हमारे पास ही आओगे, ठीक है ना। तो वहां हमें अपने प्रिंसिपल्स पे चलो तो किसी मूवी पे रोल नहीं मिलेगा, ठीक है ना। प्रिंसिपल्स सब झोले में रख के घर पे छोड़ के फिर मुंबई जाना, अदरवाइज आप काम नहीं कर सकते। लेकिन जो उन्होंने कहा वो हमें करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा, कर सकते हो। ओनली देन यू हैव टू प्रिटेंड अ लॉट। साहब यू बीन इन इमोशनल अत्याचार, सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस देयर? इट वाज गुड एक्सपीरियंस एक्चुअली। आई वाज द वन फ्रॉम चंडीगढ़ हु गॉट सिलेक्टेड, एंड उसके बाद मुझे पता चला वहां जाके कि ठीक है फेक नहीं होता बेसिकली, बट सिचुएशंस ही ऐसी क्रिएट करते हैं वो कि लड़का कुछ नहीं कर सकता। वो सब ऑलरेडी प्लान्ड होता है कि लड़के को कौन सी सिचुएशन पर बुलाना है, कहां वो बैठेगा और लड़की कहां से आएगी, कैसे उसे बुलाएगी, नंबर लेगी उसे। और कोई इतना पागल नहीं है कि कोई लड़की उससे नंबर मांग रही है, खुद अप्रोच कर रही है और वो नंबर नहीं देगा, इतना कुछ पागल होता है। ये भी था कि जैसे कि अभी रोडीज में राहुल था, उसको एज अ वहां पे एजेंट बना के भेजा गया कि वहां दिखा रहा है कि नॉर्मल लड़की से वो मिल रहा है और उससे नंबर ले रहा है, बट अगर वो रोडीज में आ रहा है तो हर एक बंदा जानता है कि वो राहुल है, वो रोडीज वाला, तो फिर एग्जैक्टली इस तरह नहीं हो सकता। वो रोडीज है इनके तो कंटिन्यू एपिसोड चलते हैं, अब दे आर कमिंग लाइक यू नो सेलिब्रिटी बन जाते हैं, वो नोन हो जाते हैं, बट फिर भी इमोशनल अत्याचार में अगर वो जा रहे हैं तो कोई पहचानता ही नहीं, उन्हें बात ही नहीं कर रहा कोई, ऐसा हो नहीं सकता। ऐसा सारा स्क्रिप्ट है वो दिखाते हैं कि ऐसा हो नहीं सकता। अगर राहुल आ रहा है किसी किसी लड़की से नंबर मांग रहा है, लड़की सबसे पहले यही पूछेगी आप रोडीज में थे ना, तो लड़की को यू नो पता चल जाएगा कि यार मेरा बेवकूफ बना रहा है, ऐसे कैसे नंबर मांग रहा है, इतनी सारी मॉडल्स इसके आसपास होती है, मेरा नंबर क्यों मांग रहा है। तो वो थोड़ा बहुत स्क्रिप्टेड होता है सारा पे सेलिब्रिटी। मैं ये बोलना चाहूंगी कि यहाँ पे वही बात आ जाती है कि आज की जो पब्लिक है, जो व्यूअर्स है, वो इस चीज की डिमांड करते हैं। एग्जैक्टली, अगर वो इमोशनल अत्याचार के एक एपिसोड, दो एपिसोड, तीन एपिसोड कोई नहीं देखता तो आई डोंट थिंक सो वो इतना चलता कि उसका सीजन टू भी आता। लोगों ने देखा, डिमांड की, व्यूअर्स बढ़े तो उन्होंने दिखाया। अभी ये सारा जो भी रियलिटी शोज का चलता है, रियल है या फेक है या उसमें जो कितनी रियलिटी है,